हो गला आलू मसला चटपटा खातु लाइक करंतु। सारम दर्शक बंधु श्रीमती हांडीशाल को आपण मन स्वागत करुच्ची। देखंतु आज गोटे आलू रे गोटे चटपटा नास्ता करवा। देखंतु आलू मु बसैकी सिझे देछि आधा किलो आलू काटिक बसई देछि। आलू बेसी सिझेबे नहीं। देखंतु आलू भीतर को छुरी जाउछि। बेसी सिझेबे नहीं आलू एतिकी सिझेबे। तापरे देखंतु आलूटा एबे हो जाइछि। आगो खोली देबा पानी रे पड़ी रहिले पानीटा खाई जीवो। पानी टिके झाड़ी देबे। सब बेला को घरे बनाए छुआ माने नास्ता फास्ता खाइबा को भल पाती। बनातु खातु बहुत टेस्ट लगे। छुआ माने भी खाइबा को भल पाती बहुत। खाई देखंतु ये सब लगे। देखंतु दही 150 ग्राम दही, पियाज 3टा पियाज मीडियम साइज रो पियाज, धनिया पत्र, ये सुजी 2 चम्मच, मैदा 6 चम्मच। तो देखंतु लुण, ये गोलमरीच, जीरा गुंड, कलर लंका, धनिया गुंड, लंका राग पाई, एटा टिके कला लुण टेस्ट पाई पकेबा को गोलेबा। मैदा पकेबा। तापर टिके पके दबा। संगे संगे आलूटा को बाहर करिवे, संगे संगे गोलेबे। बेसी मैदा लागबोनी। तापरे दबा सुजी 2 चम्मच सुजी दबा। बनातु खातु लाइक करंतु। केमते लागला शेयर करंतु। पानी टिके छेंचे दबा कहीं नुकुला अटाटा ना ये मैदाटा लगी जाइए खसब नहीं। जी ओदा थिला सी टाणी नहीं जाइए। अल्प टिके पानी छेंचे दबा ता ऊपर। और टिके छेंचे दबा। टिके पानी छेंचुथिबे, टिके खाची दउथिबे। अल्प टिके पानी लगिवो, बेसी लगिवो नहीं। तेल कड़े बसई देछि। गरम हो आसलानी तेल। तब छाणीबा। टिके हल्का छाणीबे, बेसी छाणीबे नहीं। देखंतु मैदाटा केमती लागिगला। देखंतु मैदाटा एमती लागिजिवो। देखंतु तापरे आकु छाणीबा। मैदा टाणी नहीं गला। देखंतु तापरे आकु छाणीबा। हल्का टिके छाणीबा। देखै दउछि छाणीकी तेल ताती गलानी।
गोटी गोटी कर पकईदे जमीती कि आम बरा पकुड़ी छाणुंट गोटा गोटा करके पकईदे गोटा गोटा हो रही ना लग जाए हल्का छणा हम हे आसला देखु भीतरटा टाण टाण लगुच कि उपरटा टाण लगुच भीतरटा नरम आलूटा तो सीझा आलूटा ना हो गला बाहर करवा बाहर करदे ला खाई बन की खाई देखु केते टेस्ट लगुच लाइक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे ये प्रथम देखुं सब्सक्राइब करेंगे सामने बेलटी दबाइले मो भिडियोटी प्रथम देखिपारे खातु मो सागर शेयर करूँ केमती लगिला एबे दहीटा गोले दवा से तार बसीची एबे दहीटा गोले कि आमे रखी नवा धनिया गुंड लंका कलर लंका जीरा गुंड गोलमरीच गुंड गरम मसला गुंड गोटा लंकाटा दबा टे ऊपर दबा लुण स्वाद अनुसार लुण देवे देखिए लुण देवे दीटा लुण पड़ुची एटा टेस्ट लुणटा कला लुणटा धनिया पत्र दबा देखु धनिया पत्र देवे देखिए ताकू फेंटिबे चिली टाइप रे लगे होगला पियाज पड़ो पर धनिया पत्र रहा देखा होगा काढ़ीदवा हल्का टी भाजबे बेसी भाजबेनी होगला कड़े उठेवा कड़े बसैली 2 चमच तेल देली प्याज पकेवा लंकाटा पकेदवा लुण टे पकेवा पियाजटा सांकुली जीव पियाज टे कंचा कंचा रहिबो भाजिए
धनिया पत्र पकेଇବା। शिमला मिर्चा जदि पाइबे पकेबे, मो पाखे नाही। शिमला मिर्चा पकेला आउ भल टेस्ट लगे। पियाज एमती रहिबो, बेसी सिझेबे नहीं। एबे दही पकई घांटा, जो मसला पकई थिले मसला पकई दही गोला होता यहाँ एबे दबा बनइबे खाइबे एमती गोलेबे घाटुवे छाड़े नहीं। दहीटा फाटी छेना हो छाड़े नहीं, एमती गोलौथे। दहीटा फुटा पर्यंत गोलौथे, नले दहीटा फाटी छेना हो। देखु फुटी आसला आगे असुविधा हेनी कि गला। आलू पकेवा, गला आलू मसला चटपटा। बनातु खातु, लाइक करंतु। प्रथम जो मैंने देखुं सब्सक्राइब करंतु। सामने बेलटी दबेले प्रथम मो वीडियो देखिपारे। एमती गोलेबे, एमती टिके धरिकी छाचिदेवे। एमती मो हाथ टिके दरज अच्छी पारे नहीं, एमती टिके करदेवे तल उपर हो गला आलू मसला चटपटा। खातु, लाइक करंतु।